गुड मॉर्निंग ऑल फ्रेंड्स। हम आपके सामने लाए हैं ये ब्लूटूथ हेडफोन है जिसको हमने रिपेयर किया है अभी। अगर आपके पास भी अगर कोई ऐसा हेडफोन हो ब्लूटूथ वाला या विदाउट ब्लूटूथ वाला जो ख़राब पड़ा हो, ख़राब कंडीशन में हो, तो ऐसी चीज़ों को आप फेंकें ना, क्योंकि चाइनीज़ आइटम्स भी जो है कि रिपेयर हो जाते हैं अधिकतर। आप कोशिश करें तो ये अवश्य ही हो जाएंगे रिपेयर। दिखाते हैं हमने आपको कि हमने कैसे रिपेयर किया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे हम आगे भी आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहें। ये वाला हेडफोन जो है हमने इसमें दूसरा डाला है क्योंकि स्पीकर इसमें था ही नहीं, टूटा हुआ था बिल्कुल, और ये ऑन भी नहीं हो रहा था, डेड था। तो आइए हम दिखाते हैं आपको। ये देखिए दोस्तों, ये हमने लिया है ख़राब हेडफोन। इसके माइक्स हम काम में लेंगे और इसको हम कट कर लेंगे। तो खोलना है, देखते हैं कहाँ से खुलेगा। यहाँ से खुलेगा ये खुल गया। ये इसमें बैटरी लगी हुई है और ये यहाँ इसमें स्पीकर का कनेक्शन है, तो बाहर निकाल लिए। इसमें दो बेस के इसमें पेच लगी हुई है, बारीक बारीक की दो, तो बाहर निकालेंगे। दोनों पेच हमने खोल लिए हैं और इसको बाहर निकालेंगे। वायर अंदर से चली हुई है, सब कुछ इसका बाहर आ गया। ये देखिए दोस्तों, ये स्विच यहाँ से टूटा हुआ है, इसलिए शायद ये ऑन नहीं हो रहा था। उसको भी रिपेयर करेंगे। और ये हमारे हेडफोन के वायर है, इसमें हम ये माइक जोड़ेंगे। हमारे को इसको यहाँ पे लगाना है। इसका प्लस है, प्लस प्लस में और माइनस माइनस में लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने ये इसमें वायर दोनों कनेक्ट कर लिए हैं और अब इसको हम चार्जिंग पे लगाते हैं। चलिए ऑन करके देखते हैं। इसको नहीं हो रहा है, एक बार चार्ज लगाते हैं, हो सकता है बैटरी डिस हो। इसमें चार्जिंग कनेक्ट किया है, लाइट लगे। ये देखिए ग्रीन लाइट जल रही है। अब इसको हम टेस्ट करेंगे। इस स्पीकर को भी एक बार ये लगा के टेस्ट कर लेते हैं, हो सकता है स्पीकर सही हो।
इसके लिए हम एक बार वीडियो बंद करेंगे, क्योंकि हम हमारे फ़ोन पे ही इसको कनेक्ट करेंगे। तो हमने दोस्तों इसको हेडफोन को टेस्ट कर लिया है, और अब इसको हम फिट करेंगे। सॉरी हम आपको दिखा नहीं पाए, क्योंकि हमारे पास फ़ोन एक ही है, इसी में हमने कनेक्ट कर इसको टेस्ट किया है। और दूसरी बात, हेडफोन की आवाज़ हम आपको सुनाते भी कैसे, अगर ओपन स्पीकर होता तो हम फिर भी सुना देते, लेकिन ये हमारा परफेक्ट हो गया है। अब इसको हम फिट कर रहे हैं। अगर आपके पास भी अगर कोई ऐसा हेडफोन हो जो ख़राब हो, उसका माइक टूटा हुआ हो, ऐसी कुछ प्रॉब्लम हो, तो उसको फेंके ना, कोशिश करें रिपेयर करने की, क्योंकि वो ख़राब तो ऑलरेडी है ही, उससे ज़्यादा तो कुछ होगा नहीं। अगर आप कोशिश करेंगे तो हो सकता है आपका हेडफोन ठीक हो जाए, और अगर नहीं भी होगा तो आपको अनुभव तो होगा ही किसी काम का। तो आप कोशिश ज़रूर करें, अपने हेडफोन्स वगैरह फेंके ना। दूसरा, जो ख़राब हेडफोन है उसके माइक्स वगैरह आप लगा के इसको काम में ले सकते हैं। और हमारी वीडियो कैसी लगी, लाइक और शेयर ज़रूर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले समय में हम इससे भी अच्छी अच्छी वीडियो आपको दिखा सकें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। इसको हम स्विच फिट कर रहे हैं, हो गया। तो बैटरी इसी थी, यहाँ पे फिटिंग अच्छे से करें, लापरवाही ना करें, वायर्स वगैरह टूट जाएंगे, फिर आपको दिक्कत होगी, और फिर आप सोचोगे कि यार हमने किया भी और कुछ हुआ नहीं। थोड़ा सा ये हमने इसको फिट कर लिया, ये फिट हो गया। इसका ये पीछे का भी जो है हमारे पास पड़ा हुआ है, इसको भी हम लगाएंगे। उसके बिना अजीब सा लगता है ये, देखते हैं नहीं पड़ा सकते हमारे पास मिल जाएगा हमारे को। अभी दोस्तों इसका ये पीछे वाला हमारे को मिल नहीं रहा, कहीं हमने रख के भूल गए, जैसे मिलेगा हम उसको लगा देंगे। बाकी हमारे दोनों स्पीकर बिल्कुल ठीक हो गए हैं। अब इसको हम चार्ज पे लगा देते हैं। ये हमारा चार्जिंग पे लग गया है, देखिए लाइट जल गई है।